बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा दाल की बहुत ही स्पेशल रेसिपी। इतनी मजेदार बनती है कि आप हलीम, मटन, कढ़ाई, कोरमा सब भूल जाएंगे और इसको बनाने में कोई भी खास चीजें इस्तेमाल नहीं होगी। वही मसाले जो आपके घर में मौजूद हैं, जो किचन में सारी चीजें मौजूद हैं, उससे ही बहुत ही बेहतरीन रेसिपी बनेगी। आप इसको एक बार बनाएंगे तो बार बार इसको ट्राई करेंगे। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया हाफ कप मूंग की दाल, हाफ कप मसूर की दाल ली है और 2 टेबलस्पून तुअर की दाल ली है। तो इनको मैंने अच्छी तरह धो के आधे घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था। अब इसको गला लेंगे। गलाने के लिए आप तो प्रेशर कुकर का इस्तेमाल कर लें या इसके बगैर गला लें। हाफ टी स्पून ऐड करेंगे हल्दी का, 1 टीस्पून ऐड करेंगे नमक का और इसमें 3 कप पानी के ऐड करके इसको हम गला लेंगे। तो यहाँ पर 3 टेबलस्पून ऑयल या घी के ऐड कर लेंगे। इसमें एक बड़े साइज का प्याज ऐड करेंगे, इसको मैंने बारीक चॉप कर लिया। तो प्याज को ऐड करने के बाद इसको लाइट गोल्डन कर लेंगे। तो दोस्तों, आज की रेसिपी बहुत ही मजेदार बनने वाली है, इसको एंड तक देखिएगा, इंशाल्लाह आप इसको बहुत पसंद करेंगे। तो यहाँ पे प्याज को मैंने लाइट गोल्डन कर लिया। इसमें 1 टेबलस्पून भर के लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर लेंगे और इसको मजीद 2 मिनट तक इसी तरह फ्राई करेंगे। तो मसालों में 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड कर लेंगे और हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर। तो यही मसाले अभी ऐड करने, बाकी चीज मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो यहाँ पे इसको 1 से 2 मिनट तक फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि मसाले हमारे जले ना। तो यहाँ पर ऐड करेंगे 2 मीडियम साइज के टमाटर, उनको बारीक मैंने काट लिया। तो प्याज को 2 मिनट तक इसी तरह इसके साथ भुनाई करेंगे और इसके बाद इसको कवर करके लो फ्लेम पे 2 मिनट तक इसको भुनाई कर लेंगे ताकि ये अच्छी तरह टेंडर हो जाए। तो इस रेसिपी को आप टमाटर के बगैर भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर टमाटर हमारे टेंडर हो गया और मसाला बहुत ही अच्छी तरह बन गया है। इसके अंदर हम दाल को ऐड कर लेंगे। दाल को हमने बॉईल कर लिया था। तो दाल को ऐड करने के बाद इसको मसाले के साथ अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और 3 से 4 मिनट तक इसकी मीडियम फ्लेम पे इसको कुक कर लेंगे ताकि दाल जो मसालों के साथ अच्छी तरह मिक्स हो जाए। साथ साथ इसका चम्मच भी इसी तरह हिलाते रहें। तो यहाँ पर हमारी मजेदार अचारी दाल के लिए हम अचारी मसाला बनाएंगे। इसके लिए कुछ मसाले हम ड्राई रोस्ट करेंगे। 1 टीस्पून सूखा धनिया ऐड कर लेंगे, 1 टीस्पून सौंफ कर लेंगे, हाफ टी स्पून मेथी दाना ऐड कर लेंगे, हाफ टी स्पून राई दाना, 1 टीस्पून ऐड करेंगे जीरा, 1/4 टीस्पून ऐड करेंगे कलौंजी का और इन सारे मसालों को हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर अगर आपने इसको ज्यादा चटपटा बनाना तो आप इनकी क्वांटिटीज को ज्यादा कर लें और इसी तरह इसको हल्का सा ड्राई रोस्ट करने के बाद इसमें 5 से 6 गोल लाल मिर्च ऐड कर लेंगे और इसको भी साथ में हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तो इसके बाद इसको निकाल के हम ठंडा कर लेंगे और इसको दरदरा सा ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मसाला इस तरह मैंने थोड़ा सा मोटा रखा है, इसको बहुत ही ज्यादा आपने पाउडर नहीं बनाना। यहाँ पे 1 टेबलस्पून इसके अंदर लेमन जूस ऐड कर लेंगे और इसको हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और हमारा मसाला ये तैयार है। तो यहाँ पर दाल का तड़का लगा लेंगे। इसके लिए 2 टेबलस्पून देसी घी का ऐड कर लेंगे। अगर देसी घी नहीं तो आप कुकिंग ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देख लें यहाँ पे रेसिपी बहुत ही आसान है, इतनी आसान के 15 मिनट के अंदर अंदर आपकी बहुत ही मजेदार अचारी दाल बन जाएगी। रेसिपी इंशाल्लाह आप इसको बहुत पसंद करेंगे। तो ऑयल हमारा गर्म हो गया, इसमें 1 टीस्पून सफेद जीरा ऐड कर लेंगे और इसको हल्का सा गर्म कर लेंगे। 1 टेबलस्पून ऐड करेंगे चॉप किया हुआ लहसुन, उसको मैंने बारीक चॉप कर लिया था और इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर ऐड करेंगे 6 से 7 सब्ज मिर्च, बड़े वाली सब्ज मिर्च ले लें आप, उसमें दरमियान में से कट लगा के जो अचारी मसाला हमने बनाया था वो इसके अंदर फिलिंग कर लेंगे। तो जो अचारी मसाला हमने बनाया था उसकी हाफ क्वांटिटी मैंने इसके अंदर फिलिंग कर दी है। मिर्चों की मेरे पास ये छोटे साइज की मिर्चें थी, मैंने ये इस्तेमाल कर ली है, तो आप बड़े साइज की भी कर सकते हैं। तो इसी तरह इसको 1 मिनट तक इसी तरह फ्राई करेंगे, लेकिन यहाँ पे हमने फ्लेम को लो रखना है। तो बाकी जो हमारी हाफ क्वांटिटी अचारी मसाले की वो भी ऐड करने के बाद इसको साथ में फ्राई कर लेंगे। तो इससे कि हमारी जो दाल है बहुत ही चटपटी बनेगी। यहाँ पर ऐड करेंगे कड़ी पत्ता, बहुत ही प्यारा इसका टेस्ट आएगा, इसको जरूर ऐड कीजिएगा। कड़ी पत्ते को ऐड करने के बाद हल्का सा फ्राई करेंगे और दाल को तड़का लगा देंगे। तो यहाँ पर तड़के को दाल के साथ अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे, साथ में बारीक कटा हुआ सब्ज धनिया ऐड कर लेंगे, इसको अच्छी तरह मिक्स करके 1 मिनट तक कुक करेंगे। तो माशाल्लाह हमारी बहुत ही मजेदार अचारी दाल हमने बहुत ही आसानी से बना ली है। आप इसको रोटी, पराठा या चावल के साथ खाएं, बहुत पसंद करेंगे। अमीर आज की रेसिपी आपको पसंद आएगी। मिलते हैं अगली वीडियो तक, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।